अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो देखो ये अंकल है ना, डेली सबको यहाँ पे शहरी में उठाने आते हैं, मतलब इनके साइकिल में वो बचते। माँ तो देखो मैंने जाके चाय भी चढ़ा के आ गई, लेकिन इन लोग नहीं उठे। आयशा माँ, ए आयशा माँ, उठ जा, चल। मैंने चाय भी चढ़ा दी, चल जल्दी, टाइम हो रहा है बहुत, 2 मिनट 5 मिनट बाकी है खाली। रोज़ा रखने का है? हाँ या ना बोल के सोजा, रखने का है कि नहीं? रोज़ा रखने का है? ए आयशा माँ, रोज़ा रखने का है? ए ना आप तेरे को रखने का है? हाँ तो खड़ा हो जा बेटा। ए ना आयशा माँ, आयशा माँ को उठाने में मेरे को बहुत टाइम लगता है, उसका इसका। आयशा मैं पानी डाल रही हूँ, वापस हट, पानी लेके आओ। रखने का है कि नहीं ये बोल दे। चल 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 चल, खड़ी हो जा, चल। मैं ना मोबाइल बंद करके इसको उठा लेती हूँ, नहीं तो ये उठेगी नहीं और मेरा स्टोरेज फुल हो जाएगा, वीडियो बनाती रहूँगी। चलो पहले मैं लोग उठा देती हूँ। तो देखो यहाँ पे ना अजलान को खानी थी मैगी, और आधी से ज़्यादा क्लिप्स है ना डिलीट हो गई मेरे से, क्या पता कैसे डिलीट हुई। मुझे ऐसा लगा मैंने ये वीडियो पोस्ट कर दी, तो इस वजह से मैंने वो सारी क्लिप्स डिलीट कर दी। बट ये फिर मैं 2 दिन की एक साथ मैं वीडियो करके डाल रही हूँ, क्योंकि ये जो दिन की थी, जो दिन मैंने मैगी बनाई थी, वो दिन की सारी क्लिप्स डिलीट हो गई है। तो मुझे ऐसा लगा था मैंने अपलोड कर दी, बट वो एक ही वीडियो 2 बार अपलोड हो गई है, तो वो वीडियो मेरी सारी डिलीट हो गई है। तो बस देखो यहाँ पे ना अजलान को मैं बना के दे रही थी मैगी। आयशा मान लोग सब उठ गए थे, हम लोग ने सैरी वगैरह कर लिए थे, नमाज पढ़ के सो गए। डालो एक एक, पहले एक फिनिश करना, फिर मम्मा दूसरा बना के देगी। तो देखो अजलान नमाज पढ़ रहा था, मैं पढ़ रही थी ना, तो साथ साथ में पढ़ रहा था। यहाँ मैं बना रही थी अफ्तारी में, देखो यहाँ पे सब तैयारी कर रही थी, और उतने में चला गया बाटला। और अच्छा है कि यहाँ पे देखो मैंने बाटला निकाल के रखी हूँ। अच्छा है मेरा दीदी का बाटला भरा हुआ रखा था, तो उनने बोले फटाफट के जाओ ऊपर से ले ले, नहीं तो अभी मेरी अफ्तारी ऐसे कैसे, ऐसे तो नहीं रहती, मैं उनके यहाँ जाके बना लेती। वो ऐसा बोलते कि मेरे यहाँ बना लिया अगर कितना कितना दिन में उनके यहाँ बनाती हूँ, जब बाटला नहीं रहता है तो, मतलब कितना दिन, 1-2 दिन, ऐसा मैं कभी नहीं आता है ना तो बना लेती हूँ। तो किस किस को बाटला लगाने आता है? मेरे घर का तो मैं खुद ही लगाती हूँ, कोई नहीं। ये कभी कभी है ना, ये नहीं निकलता है, कभी कभी मैं दोनों हाथ से पकड़ के निकालती हूँ। तो देखो यहाँ पे मैंने निकल भी गया है वो, और मैंने बाटला दूसरा लगा भी दी हूँ। बस अब इसको उठा के देखना, ऐसा मेरी अम्मी ने सिखाया। तो बहुत से लोग हैं जिनको बाटला लगाने आता नहीं, मतलब बड़ी बड़ी औरतें भी रहती हैं जिनको नहीं आता है लगाने के लिए, और मुझे मेरी मम्मी ने सब चीज़ सिखाया। मेरी अम्मी ने बुरे हालात से लड़ना भी, बुरे हालात में रहना भी, और ज़िंदगी कैसे जीना है, बुरे में भी और अच्छे में भी। अच्छे में तो देखो सभी सिखाते ही है, लेकिन बुरे हालात में रहना और सीखना ये बहुत बड़ी बात है। यहाँ पे मैंने ना जिंगर बर्गर बनाई थी, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था। इसकी वीडियो डालूंगी मैं बाद में। तो देखो यहाँ पे चूहे कितने सारे हमको परेशान कर रहे, देखो कितनी सारी मिट्टी निकाल रहे। तो क्या करना चूहे का, आप ही बोलिए। झाड़ में भी फंसा रही तो भी इतने सारे आ रहे। एक तो वाइट है, वो तो रोज दिखता है पर नहीं आता नीचे, नीचे नहीं आता, पर नीचे नहीं आता। वो वाइट वाला हमको पकड़ने की इतनी एक्साइटेड थे, हमको वो वाला वाइट वाला पकड़ा जावे ना, तो हमको तो देखना है उसको, वाइट वाले को। तो इतनी सारी मिट्टी निकाल रखी है, अभी मेरे मामी जी साफ कर रहे, देखो कितनी सारी है। वहाँ से भी निकाले, वहाँ से देखो, देखो और देखो, देखो देखो, यहाँ से भी निकाले मामी, देखो। तो देखे यहाँ पे चूहे की लेंडी है, रेडी है सब बोल रही, बंद कर, वीडियो बननी हुई है। देखो मेरे मामी बर्तन निकाल के रख रहे हैं अंदर, कितना अच्छे, देखो नए नए। हाँ अभी हमने ये मेरी मुमानी ने मुझे दिए थे शादी में मेरी। ये देखो यहाँ पे लिखा भी है, पहले ये देखो मुमानी की तरफ से यहाँ पे लिखा हुआ है। बहुत ज़्यादा है अभी ये तो बस मैं ये सब खाली कर रही हूँ, और फिर मैं अच्छे से इसको रख रही हूँ, क्योंकि मुझे ये चाहिए, मुझे इसका काम है। तो ये साइड करूँगी और इसमें वापस से सारे बर्तन में डाल दूँगी। तो बस चलो इसमें रख देते, वापस से तपेलिया इसमें जाने देते। ये सब बर्तन, ये भी मेरी शादी का ही है, मैं इतना ये सब यूज़ भी नहीं करूँगी।
और भी बहुत सी चीज़ें थी जो मैंने यूज़ में निकाल ली हूँ। और ये सब तपेली वगैरह अभी इतना यूज़ में आती है इस वजह से। अभी बज रहे हैं 4:45 होने वाले हैं और मैं चली इफ्तारी बनाने की तैयारी करने के लिए। और ये मशीन वाले के इंतज़ार में पहले बोला 11 बजे आने वाला है, फिर मैं इतना जल्दी उठ गई थी, मैंने सब यहाँ पे मशीन भी बाहर ला के रख दी थी मैं, क्योंकि कोई अगर बनाना है तो वो अंदर इतना अच्छे से नहीं जमेगा, इसलिए मैंने बाहर ला के रख दी। अंदर पूरा मैंने क्लीन कर दी। फिर उसने बोला 2 बजे आएगा, अब बज गए 4:45, लेकिन मशीन वाला आया नहीं, तो मैंने यहाँ पर ढक के मशीन को रख दी हूँ। इतने सारे कपड़े मेरे जमा हुए यार, मेरी धोते धोते मेरी बैंड बजने वाली है। और है ना, देखो यहाँ पे मैंने कितना अच्छे से क्लीन कर दी पूरा, मतलब यहाँ पे ना चूहे लोग बहुत मिट्टी गिराते हैं, तो यहाँ पे पूरा देखो मैंने एकदम अच्छे से पूरी मिट्टी विट्टी निकाल के एकदम क्लीन कर दी। और एक चीज़ मैं क्या सोच रही हूँ पता है, ऐसा मेरे दिमाग में आ रहा है कि ये फ्रिज को ना मैं हटा के वहाँ पे रख दूँ। मतलब वो कैसा, वहाँ पे उतना स्क्वायर हिस्सा मतलब ऐसा बचा हुआ है, बचा तो नहीं है, वहाँ पे मशीन आती है, बट ये कि मशीन इसके ऊपर अगर चूहे मिट्टी गिराएंगे तो वो उसमें मैं कपड़ा डाल दूँगी तो वो हट जाएगा, लेकिन मशीन पे मिट्टी गिराते हैं तो मशीन के अंदर तक के चली जाती है। तो है ना, मैं ऐसा सोच रही हूँ कि ये फ्रिज और सामने इतना ज़्यादा मतलब इतना अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन मैं सोच रही हूँ कि ना फ्रिज को ना यहाँ ये साइड ऐसे घुमा के मैं यहाँ पे रख दूँ, ये दीवार पे, क्योंकि उसका वायर बड़ा है तो यहाँ पे बोर्ड भी उसका सॉकेट यहाँ पे ही है तो वो आ जाएगा यहाँ पे। और मशीन को मैं यहाँ पे रख दूँ ताकि मुझे कपड़े वपड़े धोने में ईजी हो। लेकिन एक मसला है कि मशीन का जो पानी जाने वाला पाइप का वो खड्डा है ना, वो यहाँ पे है, तो मुझे तो एनी हाउ मुझे यहीं पे रखना पड़ेगा। बट है ना, मैं सोच रही थी क्योंकि है ना मुझे ना चूहे लोग का बहुत मसला है यार। किचन सब साफ़ कर लीजिए, और देखो मैं अभी मैंने सब साफ़ करके यहाँ पे झाड़ू पोछा करी और वापस पूरा चूहे ने मिट्टी मिट्टी गिराया, पूरा मेरे पैर में भी मिट्टी लग रही है। देखो यहाँ पे पूरा वो किचन पे गिराया यार इन लोग ने ना, मिट्टी क्यों गिराते समझ में। देखो अभी भी यहाँ पे भी मैंने अभी साफ़ भी करी थी, यहाँ से यहाँ भी गिरी हुई है। तो है ना, बस चलो अब मैं ना फटाफट से इफ्तारी बनाने की तैयारी करती हूँ। और है ना, मैं आज बना रही हूँ कुछ अलग चीज़, तो चलो आज मैं वीडियो बनाती हूँ। वीडियो बनाते बनाते मैं बनाती हूँ, क्योंकि ना अभी इतना टाइम नहीं हुआ है, अभी 4:45 ही हो रहे, तो जब तक कि तो मेरा बन जाएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं बनाना। तो देखो आज मैंने बनाई थी ये, इसकी रेसिपी देखना है तो मैं इसके बाद वाले वीडियो में अपलोड करूँगी, नहीं तो अगर मैं इसमें डालती तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाती, इस वजह से मैंने नहीं डाली। और है ना, ये मैं गरम गरम में तोड़ रही थी, लेकिन इतना ज़्यादा गर्म था ना, मेरे पूरे हाथ लाल हो गए थे, तो मैंने इसको थोड़ा ठंडा करी और फिर तोड़ी। इस वजह से इसमें ज़्यादा चीज़ पुल हुआ नहीं, लेकिन मैंने इसमें भर भर के चीज़ डाली हूँ, लेकिन खाने में पूरा टेस्ट आ रहा था ना, इतना अच्छा लग रहा था ना, इतना सॉफ्ट था ना खाने में, सच में बहुत अच्छा था। तो आप भी एक बार ट्राई ज़रूर करना, और बहुत इजीली बन जाता है ये। तो अभी बज रहे हैं 9:45 और है ना, मैं आज क्या पता मुझे क्या हुआ, मैंने ये सब बनाई और फिर इफ्तारी करके ना मेरे को एकदम मेरा सर इतना दर्द हो रहा था, इतना दर्द हो रहा था, तो मैंने सो गई, मतलब मैं लेट गई थी। फिर बाद में ना मैं अभी सीधा उठी हूँ 9 बजे। 9 बजे उठने के बाद अभी मैंने थोड़ा घर वर साफ़ करी, उसके बाद देखो मैं पहले मैं बोली कि नहीं अभी आज भी मेरे को चाय चाहिए पहले, तो मैं पहले चाय पीऊँगी, उसके बाद में दूसरा काम करूँगी। यहाँ पे देखो ये मैंने मसूर पुलाव बनाई थी कल, जो कि मतलब इतना सारा बचा था तो इसको तो फेंक नहीं सकती हूँ, तो ये फ्रिज में रख दी थी मैंने। अभी इसमें मैंने देखो थोड़ा पानी डाली हूँ, पानी डाल के इसको ढक के रख दूँगी, इतना मस्त एकदम ताज़े जैसा हो जाएगा वो, जैसे अभी फ्रेश बनाया है ऐसा। तो इसको ढक के रख दूँगी मैं जब तक कि मैं अपना चाय नाश्ता करूँगी मज़े में। और बस और कुछ काम नहीं, मशीन वाला तो आज आया नहीं है, आता हूँ करके मशीन वाला आया नहीं है। मशीन वाले को मेरा दीदी बुला रहे थे, अभी मैं उनको फ़ोन करूँगी कि क्या हुआ मशीन वाले का। अभी तो इतनी रात में तो कोई आएगा नहीं, अभी फिर कल पे ही बात गई। मैंने घर में निकाल के रखी हूँ मशीन भी, घर में मशीन निकली तो मेरा किचन यहाँ पे कितना खाली लग रहा है देखो। और यहाँ खड़े रहने की भी मतलब ऐसा लग रहा है कितनी जगह है खड़े रहने की ऐसा। तो और मैंने इधर लाइट लगाई ना, तो मेरे को यहाँ पे मैंने चाय लेके बैठ गई हूँ। और है ना, अजलान को देखो, अजलान एक जगह बैठा नहीं है, मशीन का लबाचा सारा मैंने बाहर निकाल के बैठी हूँ मशीन वाले के चक्कर में। और है ना, ये देखो इसको, अजलान को देखो, झाड़ू लेके भी लाइट बंद चालू करना सीखा है उसने। वहाँ से पंखा बंद करना है, आयशा माँ गई पंखा चालू करने तो करने नहीं दिया, और देखो खुद गया है चालू करने, उसका हाथ भी नहीं जा रहा है, पर्दे के पीछे है बटन उसका।
अजलान आपसे नहीं होगा, सुनाई दे रहा है, नहीं होगा आपसे, नहीं होगा अजलान आपसे। अरे पर तुम्हारे से नहीं होगा। अभी आयशा माँ ने चालू कर दी तो इसका भोंगा चालू होएगा। देखो क्या हुआ, अभी गुस्सा हो जाएगा, अभी कोने में घुस जाएगा। अभी देखो गुस्सा हो गया, गुस्सा हो गया, गुस्सा हो गया भाई। ये देखो गुस्सा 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 मुझे पता ही था। देखो इतना मुंह फुगा के खड़ा रहता है ना ये, तो गुस्सा आता है। तो देखो मेरा बेटा भी गुस्सा हो गया बेचारा। सॉरी अजलान, आ जाओ, चलो आ जाओ जल्दी मम्मा पास। सॉरी, मम्मा ने सॉरी बोले, आ जाओ जल्दी। ये देखो, ये देखो जल्दी। सॉरी पापा, आ जाओ जल्दी, आ जाओ, मम्मा सॉरी बोले, जल्दी आ जाओ। गुड बॉय हो ना, जल्दी आ जाओ मम्मा को। चलो। और है ना अजलान को गुस्सा आता है ना, तो अजलान क्या करता है, कोना पकड़ता है और जाके वहाँ पे ना थूकते बैठे रहते हैं। क्या पता कैसी कैसी आदत है इसके अंदर भरी हुई। देखो अभी भी बेचारा गुस्से में ही है। अरे गुस्सा खराब है यार तुम्हारा, चलो ना अभी। अरे गुस्सा खराब है यार। देखो अब गुस्से में वहाँ चला गया, अब सीढ़ी पे बैठा रहेगा। अरे यार तुम्हारा गुस्सा खराब है भाई, इधर आ जाओ। सॉरी तो बोले यार मम्मा ने। इसका चलता रहेगा। मैं अपनी चाय पी, मेरी चाय ठंडी हो जा रही है इसके चक्कर में। ऐसे भी मैं तो ऐसे थोड़ी ठंडी चाय पीती हूँ, पर फिर भी अजलान का गुस्सा ख़त्म होएगा ही नहीं। अब इसको उसके हाल पे छोड़ दूँगी ना, तब भी आ जाएगा। नहीं जा रही, मैंने अजलान को ऐसा बोली। बेचारा आ गया था मेरे पास, तो इसको ये ना मोबाइल मांग रहा था। तो मैं बोली नहीं मोबाइल नहीं, मोबाइल में मेरे सच में चार्ज नहीं है। तो मैंने इसको बोली नहीं है। और ये टीवी नहीं देखता है ना, तो इसको मैं ऐसा बोलती हूँ ना, मोहम्मद को टीवी दे दूँगी। तो फिर बोलता अच्छा अच्छा मम्मा टीवी लगा दो। और आज है ना कितना रोना आ रहा है, देखो उसको। मैंने उसको इसको रोना टीवी की वजह से नहीं आ रहा है, उसको इसके लिए रोना आ रहा है। मैंने उसको बोली कि मोहम्मद को टीवी भी दे दूँगी और मैं भी मोहम्मद के पास चली जाऊँगी। तो बोलता है नहीं मम्मा नहीं हो। तो मैं बोली नहीं मैं चली जाऊँगी, तो इसके लिए रो रहा है। मैं भी चले जाती हूँ मोहम्मद के पास, चल। रोना देखो अजलान को। चलो चलो मैं भी चले जाती है। ला तो मेरे कपड़े, ए मेरे कपड़े ला। ईशा मत चल, हट, मेरा बुर्का पहनूं मैं, चल। बहुत ये लड़के ने बहुत हैरान करा। नहीं मैं बुर्का पहन के चली जा। हे माँ चलो भाई। बहुत रोने लगा। अच्छा नहीं जा रही मैं, मम्मा तो मजाक कर रहे थे आपके साथ, मस्ती कर रहे थे। चलो आ जाओ चलो। तो देखो रिमोट मिल गया, जो इन लोग ने घुमाए थे दोनों ने मिलके, और आज रिमोट मिल गया। रिमोट मिल गया तो इन लोग पागल हो गए। एक चीज मैं यहाँ से हटा रही थी, मैं इसके लिए हटा रही थी। चलो जाओ अभी वहाँ पे। मैं अभी है ना ये मैं सोची थी अभी, जैसे मैंने शाम में बताई थी कि मैं सोच रही हूँ फ्रिज में यहाँ रख दूँ। तो है ना फ्रिज है ना, मैंने यहाँ रख तो दी, पर उसका वायर नहीं पहुँच पा रहा है यहाँ तक के, सॉकेट तक के। और यहाँ पे अगर फिर मशीन आएगी ना तो बहुत बीच बीच में अड़चन जैसा लगेगा एकदम। तो इस वजह से ना मैं वापस फ्रिज को यहीं रख देती हूँ। लेकिन चलो फ्रिज हटाई तो मैंने, कम से कम रिमोट तो मिल गया, बार बार मुझे मोबाइल से करना पड़ता था। तो देखो फ्रिज वैसे वहाँ पे अच्छी भी लग रही है, और यहाँ पे कितना किचन और भी बड़ा लग रहा है। लेकिन है ना मशीन फिर एकदम बीच बीच में आ जाएगी। तो अगर फ्रिज और थोड़ा पीछे जाएगी तो मशीन आएगी तो कुछ टेंशन नहीं है। लेकिन और फ्रिज पीछे नहीं जा रही है क्योंकि पीछे भी सामान है। और तो चलो वापस फ्रिज को उसकी जगह पे रखते हैं। इतना कचरा निकला है, मतलब कचरा क्या है, यहाँ से सिर्फ मिट्टी ही निकलती है। तो देखो इसके नीचे भी सब मिट्टी है, तो सब साफ कर लेती हूँ मैं पहले। देखो अजलान भी गा रहा है ना, रिमोट मिल गया एड़े हो गए सब, रिमोट मिल गया। तो बस चलो मैं ये उठा लेती हूँ। मेरे कपड़े इतने सारे जमा हो गए। अभी मैंने फिर मशीन वाले को मैंने फ़ोन करी थी, जो मेरी मशीन बनाने आया था एक दो बार, तो वो बोला मैं कल सुबह 11 बजे आऊँगा। तो अभी देखो, तो जैसे कि मैंने बताई थी कि मैं यहाँ पे मसूर पुलाव गर्म करने के लिए रखी थी, और कोई बोलेगा नहीं ये कल का पुलाव है। देखो कोई भी नहीं बोलेगा कि ये कल का, ये इतना ज़्यादा ताज़ा हो गया ना। आपको अगर चावल भी मतलब 2 दिन भी फ्रिज में रख रहे हो ना, थोड़ा उसमें आधा ग्लास पानी डाल के उसको एकदम स्लो गैस पे कम से कम 15 मिनट के लिए रख दो, वो एकदम ताज़े हो जाएंगे। देखो कोई नहीं बोलेगा कि ये कल का है या परसों का है। तो बस ये हो चुका है, अभी हम लोग खाने भी बैठेंगे। तो यहाँ से साफ़ सफाई हो गई है, तो फ्रिज को वापस मैं यहाँ रख देती हूँ। तो मैंने उसकी जगह पे रख दी हूँ। और है ना बस देखो फिर से इतनी मिट्टी निकली। यहाँ तो साफ़ कर करके मैं थक जाऊँ, लेकिन यहाँ पे तो मिट्टी निकलती ही है। और ये चूहे पकड़ने वाला, जिसमें इतने चूहे आते भी है फिर भी कम नहीं होते यार घर में से, क्या करूँ मैं। तो बस चलो अब है ना खाना खाने बैठेंगे, और फिर ना झाड़ू पोता करके सोएंगे। और क्या सोएंगे तो नहीं, लेटे पड़े रह गए। नवाब और अजलान गए कचरा फेंकने के लिए।
तो देखो अभी बज रहे थे रात के 1। हम लोग ने खाना वाना खा के सब लेटे थे और उतने में ना अचानक से छिपकली आई ना घर में बाहर से खिड़की में से, और मेरी अचानक से नज़र चली गई। तो मैंने देख ली तो नवाब को उठाई। ये सब काम में ना नवाब बहुत आगे, तो फटाफट नवाब उठा और ये निकाला। और जब तक हम लोग ने उसको बाहर नहीं निकाले जब तक सोए नहीं। तो बस देखो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।